तो प्लीज़ आप देखिए यहाँ पे बॉडी फिलर लगा हुआ है। ठीक है, तो इस गाड़ी का हम बॉडी फिलर काट के पुट्टी काट के पूरा गाड़ी फिनिश करेंगे। तो पूरा गाड़ी फिनिश का हम उसका प्रोसेस आप लोगों को दिखाएंगे। तो प्लीज़ मेरा प्रोसेस देखिए और प्लीज़ मेरा चैनल पे लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। तो देखिए ये बॉडी फिलर है, तो बॉडी फिलर सेंडिंग हो रहा है। ठीक है, तो बॉडी फिलर को आप लोग जितना अच्छा से सेंडिंग करेंगे तो पुट्टी आप लोगों का उतना ही कम में हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए तो बॉडी फिलर सेंडिंग हो रहा है। और प्लीज़ आप लोग काम को अच्छे से फॉलो कीजिए और चैनल पे लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। तो देखिए तो सेंडिंग कर दिया। आप लोगों का जो पाइमर है ना वो भी अच्छे से सेंडिंग करना पड़ेगा 8 mm करके। देखिए पाइमर जैसा करके हमने सेंडिंग किया है, तो इसमें क्या होता है आप लोगों का पुट्टी कम लगेगा और सेंडिंग भी अच्छा होगा और बढ़िया होगा। तो देखिए ऊपर में एक दाग है, उसको भी हम लोग सेंडिंग करके एकदम मिला देंगे। देखिए फिर पुट्टी एप्लीकेशन करेंगे। तो आप लोग देखिए अभी याद देखिए पूरा गाड़ी का क्लीन कर रहा है। तो देखिए सैंडिंग देखिए एकदम जैसा कंपनी का सैंडिंग होता है ऐसे कर दिया हमने, तो आप लोग भी ऐसे करके सैंडिंग कीजिए। तो अभी होगा पुट्टी एप्लीकेशन। तो देखिए ये पुट्टी एप्लीकेशन कैसे करके हमने इसमें करेंगे। ठीक है, तो पहले पुट्टी को मिक्सिंग कर लीजिए अच्छे से। पुट्टी जो है तो अभी जो फास्ट कोट है ना थोड़ा दबा के मारिए। ठीक है, फिर पुट्टी मारिए। देखिए फास्ट कोट हम दबा के मार रहा है, फिर उसके बाद पुट्टी उसमें जितना खाएगा गड्ढा में पुट्टी उतना पुट्टी भरेंगे। तो आप लोग भी उतना पुट्टी भर लीजिए गड्ढा में। तो देखिए जहाँ पे पुट्टी भरना चाहिए तो वहाँ पे भर भर दीजिए अच्छा से। तो देखिए पुट्टी भर दिया हमने। तो आप भी भरिए अच्छे से पुट्टी और प्रोसेस को अच्छे से फॉलो कीजिए और लाइक कीजिए। तो देखिए जो पुट्टी हमने की भरा हुआ है गड्ढा में, जो डेटनिंग हुआ है वो पुट्टी भर दिया है। तो अभी दूसरा कोट मारेंगे पुट्टी। तो देखिए तो दूसरा कोट पुट्टी मार रहे हैं हम लोग। पुट्टी को अच्छा से भरिए। पुट्टी जितना अच्छे से भरेंगे आप लोग तो उतना अच्छे से आप लोगों का सेटिंग होगा। पुट्टी जो है वो अच्छे से भरना पड़ेगा। पुट्टी अच्छा से भरने से क्या होगा आप लोगों का सेंडिंग अच्छा होगा। तो देखिए पुट्टी देखिए हमने जो लाइन क्रॉच है सब निकाल दिया। तो आप लोग देखिए अभी जहाँ पे पुट्टी खाएगा वहाँ पे पुट्टी हमने भर दिया। तो आप लोग भी पूछिए पुट्टी जो है वो अच्छे से मेकअप कीजिए। जितना पुट्टी अच्छा मेकअप होगा आप लोगों का काम उतना अच्छा बढ़िया होगा। तो देखिए अभी और एक और मरेंगे। देखिए 3 कोट में इसको हमने मेकअप कर दिया। तो आप लोग भी कोशिश कीजिए 3 कोट में मेकअप करने के लिए। तो देखिए पुट्टी को अच्छे से हमने मेकअप कर दिया और आप लोग भी अच्छे से पुट्टी मेकअप कीजिए। ठीक है, तो क्योंकि पुट्टी अच्छे से मेकअप होगा तो आप लोगों का सैंडिंग भी अच्छा होगा। और कोशिश कीजिए जितना कम पुट्टी में मेकअप करना है। ये डाई कोट है। ठीक है, डाई कोट है। एक गाइड कोट को आप लोग अच्छे से मारिए। जो गाइड कोट है वो अच्छे से मारिए तो सैंडिंग अच्छा होगा आप लोगों के लिए। और प्लीज़ काम को आप लोग फॉलो कीजिए और मेरे चैनल पे लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। तो आप लोग बोलिए अगले बार आप कैसा वीडियो देखना चाहते हैं, तो हमने ऐसे वीडियो लेके आएंगे। ठीक है, तो देखिए तो अभी देखिए जो सेंडिंग हो रहा है पुट्टी। थोड़ा ध्यान से पुट्टी कटिएगा आप लोग, कि पुट्टी ज़्यादा कर देंगे तो क्या होगा आप लोगों को फिर से पुट्टी लगाना पड़ेगा। तो पुट्टी को एक ही बार में मेकअप कीजिए, एक ही बार में काट के निकाल दीजिए। तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा आप लोगों को, काम भी अच्छा होगा और बढ़िया बढ़िया जैसा काम होगा। तो आप लोग भी देखिए काम कीजिए। ठीक है।
तो देखिए जैसा करके हमने काम किया है, आप लोग भी ऐसा करके काम कीजिए। तो प्लीज़ काम को आप लोग फॉलो कीजिए। जो मेरा काम है वो अच्छे से आप लोग फॉलो कीजिए। देखिए पहले क्या होगा, वाशी नंबर से हम लोग मशीन से पूरा कर देंगे। देखिए सेंडिंग कर देंगे। ये पुट्टी कटने का मशीन है, डबल स्कल सेंडर बोलता है इसको। तो देखिए अभी जो गुटका है 120 पे है, तो 120 से अभी इसमें हम लोग सेंडिंग करेंगे। तो उससे पहले हम लोग डाइकोट इसमें भर देंगे। देखिए डाइकोट लगा दीजिए, फिर अच्छा से सेंडिंग होगा। देखिए तो देखिए आप लोग डाइकोट कटिंग हो रहा है, तो आप लोगों को मालूम चल जाएगा जैसे सेंडिंग हो रहा है। ठीक है, तो पुट्टी जितना अच्छा से आप लोग भरेंगे तो सेंडिंग भी उतने अच्छा होगा। देखिए तो आप लोग भी अच्छे से सेंडिंग कीजिए और काम अच्छा से कीजिए। तो आप लोग प्रोसेस को अच्छा से फॉलो कीजिए और प्लीज़ आप लोग कमेंट में बोलिए आप लोगों को कैसा लगा मेरा काम। ये 180 है, 120 के बाद 180 चाहिए। देखिए एक एक पेपर चेंज होगा, जितना चेंज होगा तो आप लोग को दिखाएंगे हम लोग। तो देखिए एक भी डास्ट नहीं उड़ेगा। ठीक है, क्योंकि हम लोग जो है उस पर मैशिंग लगा हुआ है बैंचूरा। तो देखिए अभी कस के निकालना है। कस के निकालने के लिए आप लोग एक मास्किंग टेप लीजिए। तो मास्किंग टेप को लगा लीजिए अच्छे से। तो देखिए हमने जैसे करके काम कर रहे हैं, तो आप लोग भी ऐसा करके काम कीजिए। आप लोग का काम अच्छा होगा और बढ़िया होगा। तो देखिए देखिए अच्छे से हमने सेंडिंग कर दिया। तो सेंडिंग जो है सेंडिंग आप लोग अच्छे से कीजिए। तो देखिए यहाँ पे भी लाइन क्रॉस है, तो यहाँ पे भी हमने मास्किंग टेप से उस लाइन को निकाल लिया। देखिए तो आप लोग भी अच्छे से मास्किंग टेप के जो क्रॉस लाइन है उसको निकाल लीजिए। तो देखिए अभी सेंडिंग करेंगे हम लोग। तो सेंडिंग हो ना, आप लोग सेंडिंग अच्छे से कीजिए। तो उसमें प्राइमर भी कम लगेगा और काम भी जल्दी होगा। तो देखिए हमने सेंडिंग कर रहा है अभी। देखिए आप लोग भी अच्छे से सेंडिंग कीजिए। तो अभी क्या होगा, ऊपर जो मस्किन लगा हुआ है उसके ऊपर और एक मस्किन दे दिया। अभी इसको उठा लेंगे अभी। तो इससे क्या होगा, दोनों साइड से कटिंग हो जाएगा और आपका जो कॉज है कॉज बराबर चला आएगा। कॉज के बराबर काटना है हमको। तो देखिए कॉज नहीं होने से गाड़ी अच्छा नहीं लगता है देखने के लिए। तो आप लोग देखिए कैसे करके सेंडिंग करके हमने कॉज को निकाल लिया। तो आप लोग भी अच्छा करके सेंडिंग कीजिए और प्लीज़ सेंडिंग जो वो आप लोग फॉलो कीजिए जो कैसे करके हमने कटिंग किया है। और प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। देखिए जहाँ पे हमने कटिंग किया है, तो कटिंग कैसा हुआ वो भी बोलिए आप लोग। और देखिए ध्यान से देखिए काम। तो काटना जो है पुट्टी वो अच्छे से करना पड़ेगा। ठीक है, तो देखिए ऊपर में और बास्केट टेप दे देंगे। देखिए अभी ये निकल दिया, तो अभी कॉज जो है फाइनल निकल के बाहर आ जाएगा। देखिए तो आप लोगों को दिखाएंगे ये कॉज कैसे करके निकल आया। तो देखिए और कम को अच्छे से फॉलो कीजिए। तो देख लीजिए कॉज निकल आया बाहर में। जो कॉज था वो कॉज बाहर में निकल के चला आया। देखिए तो देखना कॉज बाहर में आ गया है। तो जहाँ पे कटिंग किया है हमने वहाँ पे कॉज बाहर के निकल के आ गया। देखिए तो आप लोग भी सेंडिंग अच्छे से कीजिए, तो आप लोगों का काम बहुत ही अच्छा बढ़िया होगा। जैसा करके हमने कॉज को कट के निकल लिया है बाहर में,
तो आप लोग भी ऐसा करके कीजिए, कोशिश तो कीजिए आप लोग। तो देखिए आप लोगों को भी होगा, थोड़ा टाइम लगेगा। देखिए देखिए पुट्टी मेकाबे एलो गजा, पुट्टी काट के एकदम मेकाबे। तो देखिए इस पर पुट्टी भरा जब मेकअप था उस पर भी कटिंग हो रहा है अच्छे से। तो आप लोग भी जैसे करके मैंने सेंडिंग किया, काम किया, आप लोग भी कीजिए, अच्छा होगा, बढ़िया होगा काम। जो आप लोगों को काम को अच्छे से फॉलो करना पड़ेगा, जो कैसे करके इसको काटना है, कैसे करके पुट्टी देना है, कैसे करके पुट्टी भरना है, ये सब दिमाग में आप लोगों को भरना होगा। फिर जाके कट काम जो है आप लोगों का अच्छा और बढ़िया होगा। शुरू काम पे फोकस कीजिए, जो कैसे करके हमने काम किया है। तो आप लोग देखना जो मेरा काम है कैसे करके। देखिए अभी बाहर में फेडरिंग हो रहा है, क्योंकि बाहर में जो पैमाना जाएगा उसमें फेडरिंग कर रहे हैं हम लोग। फेडरिंग करने से नहीं करने से क्या होगा, पुट्टी लगेगा ठीक ही पैमार, तो पैमार लगने से क्या होगा, उसमें बैठेगा नहीं। फिर जब हम लोग डाइसिनिंग करेंगे तो पैमार निकल के बाहर आ जाएगा, इसलिए सैंडिंग करना ज़रूरी है। तो आप लोग भी अच्छे से सैंडिंग कीजिए। देखिए सैंडिंग कर रहा है हम लोग, तो सैंडिंग को देखना आप लोगों ने सैंडिंग को देखिए। तो देखिए कैसे करके हमने सैंडिंग किया है। तो सैंडिंग कंप्लीट है। अभी ईयर दे के क्लीन करेंगे हम लोग, कि जो डस्ट है चला जाएगा ईयर मारने से। तो देखिए आप लोग ईयर दे के क्लीन कर रहा है अभी। तो अभी होगा पाइमार। तो देखिए पाइमार एप्लीकेशन होगा अभी। तो देखिए पाइमार एप्लीकेशन, और ये 2K पाइमार है, ये एशियन पीवीजी का एकदम 2K पाइमार। तो आप लोग भी मेरा प्रोसेस से काम कीजिए, तो आप लोगों का प्रोसेस भी अच्छा होगा, बढ़िया होगा। तो आप लोग कमेंट में बोलिएगा हमको जी आप लोगों को मेरा प्रोसेस कैसा लगा। तो प्लीज़ देखिए पाइमर फाइनल मारेंगे अभी। देखिए पाइमर, तो पाइमर को कंप्लीट करेंगे अभी। देखिए फाइनल, तो देखिए। तो अब देखिए पाइमर मेरा एकदम फिनिश है। तो अभी होगा पाइमर सैंडिंग। तो पाइमर सैंडिंग के लिए आप लोग पहले डाई कोट उसमें भर दीजिए पाइमर के ऊपर। उसके ऊपर फिर 400 नंबर पेपर से सैंडिंग कीजिए। देखिए 400 नंबर से सैंडिंग कर रहे हैं हम लोग। तो आप लोग देखिए मेरा सैंडिंग। तो आप लोग देख लीजिए जो सैंडिंग है, सैंडिंग कर रहे हैं हम लोग पाइमर को, और पाइमर को अच्छे से सैंडिंग कीजिए। तो सैंडिंग जो है अभी 2-17 बजे भी हो रहा है। तो सैंडिंग कंप्लीट कर रहे हैं हम लोग। जो सैंडिंग है ना, वो सैंडिंग को आप लोगों को अच्छे से बढ़िया से करना पड़ेगा। तो देखिए सैंडिंग हम लोग को कंप्लीट हो गया। देखिए अभी यार देखिए क्लीन कर देंगे। तो जैसे करके हमने क्लीन किया है, तो आप लोग भी ऐसे करके क्लीन कीजिए पाइमर को। पाइमर अच्छा होगा, बढ़िया होगा। तो देखिए पाइमर सैंडिंग करके हम लोगों का कंप्लीट है। अभी होगा कलर का प्रोसेस। तो कैसे करके हमने रेडी किया है, आप लोग भी ऐसे करके रेडी कीजिए गाड़ी। तो अभी देखिए इसमें कलर का प्रोसेस अप्लाई करेंगे हम लोग। तो देखिए कलर का अप्लाई के लिए कलर का पैसे चाहिए 20 से 30। तो देखिए और ये है MG हेक्टर का लेफ्ट साइड का फ्रंट डोर, रेयर डोर। और आप लोगों का कलर है ओहुडा सिल्वर। तो देखिए आप लोग देखिए पहले जिस जगह में पाइमर है उस जगह में आप लोग पाइमर को भर दीजिए अच्छे से। उस जगह में हम लोग पाइमर को मेकअप करेंगे, ठीक है, जहाँ पे टाइमर हुआ है। देखिए तो देखिए जिस जगह में पाइमर था उस जगह में हमने पाइमर भर दिया है। अभी इसमें दूसरा कोट भरेंगे फिर सूखने के बाद।
तो देखिए अभी दूसरा कोड होगा, क्योंकि आरआई कोड में आपके इसको मेकअप करना है। ठीक है, फर्स्ट कोटे पहले मार दिया, अभी सेकंड कोटे। कलर ज़्यादा भी मारना नहीं चाहिए, ज़्यादा मारने से क्या होगा, कलर थोड़ा डार्क हो जाएगा। और ढाई कोट है, ढाई कोट में आप लोग कम्प्लीट कीजिए कलर। आप लोग सोचते हैं ऐसे 3 कोट मार देंगे, चला 4 कोट मार देंगे, वो कलर कलर जो है वो अलग हो जाएगा, पार्ट से मिलेगा नहीं कभी। इसलिए आप लोग को बोल रहा है 2.5 कोट मारिए कलर में। ठीक है, ज़्यादा कलर मारने से कलर मिसमैच हो जाएगा। तो मिसमैच जैसे ना हो, तो जैसे करके हमने 2.5 कोट मारे, आप लोग भी मारिए। तो देखिए काउंटर करे, अभी देखिए, अभी ये क्लियर। तो अभी ये है, हमने इसको क्लियर को एप्लीकेशन करेंगे। देखिए क्लियर 2 कोट में मेकअप होना चाहिए। ठीक है, 2 कोट में क्लियर को मेकअप कीजिए, तो अभी अच्छा होगा, बढ़िया होगा। तो देखिए 2 कोट में हमने इसको मेकअप करेंगे क्लियर को। देखिए और कलर का बाद आप लोगों को दिखाएंगे ये कैसा हुआ मेरा कलर। तो देखिए कलर जो है, एक कलर को हमने मेकअप कर रहे हैं। तो कलर का मुझे क्लियर है, क्लियर फास्ट कोट हो गया है। अभी फाइनल क्लियर मारेंगे। देखिए उसका वो फाइनल क्लियर हम लोग मारेंगे। ठीक है, तो देखिए क्या फाइनल क्लियर है ये, और क्लियर भी होना चाहिए एकदम नया जैसा। ठीक है, आप लोग देखना लास्ट में ये एकदम नया जैसा हो जाएगा कलर। देखिए तो आप लोग देखिए एकदम नया जैसा कंप्लीट करेंगे। तो फाइनल क्लियर देखिए कंप्लीट हो रहा है। देखिए हम लोगों के पास पेंडिंग के लिए छाटा गाने। तो देखिए क्लियर भी हमने इसको मेकअप कर दिया अच्छा से। तो देखिए सही से भी देखिए कोई ऑरेंज फील है कि नहीं है, कोई ऑरेंज फील नहीं है। तो अभी देखिए, तो देखिए अभी क्लियर कंप्लीट है। तो हम लोग का प्रोसेस पूरा कंप्लीट है। और आप लोग मेरा प्रोसेस देखिए, जो आप लोगों को मेरा प्रोसेस कैसा लगा। और प्लीज़ मेरे चैनल पे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। तो अगले बार हम और भी वीडियो लेके आएंगे। ठीक है, तो आप लोग फाइनल देखिए। देखिए दोनों कलर देखिए सेम टू सेम मेकअप है। देखिए सेम टू सेम मैचिंग है। देखिए कलर आप लोगों को मालूम ही नहीं चलेगा जब कलर हुआ है। तो प्लीज़ हमने जैसा काम किया है आप लोग उस प्रोसेस से काम कीजिए, तो आप लोगों का प्रोसेस भी मेरा जैसा होगा और अच्छा और बढ़िया होगा। तो आप लोग देखिए वाटर कलर भी देखिए एकदम सेम टू सेम मैचिंग है। देखिए अब मालूम होता है जो कलर नहीं हुआ कि नहीं हुआ। देखिए दोनों ही सेम है। देखिए तो प्लीज़ मेरा प्रोसेस का आप लोग फॉलो कीजिए। देखिए सेम टू सेम कलर मैचिंग है। देखिए तो देखिए दोनों सेम टू सेम मैचिंग है। तो प्लीज़ मेरे काम को फॉलो कीजिए, मेरे चैनल पे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। तो अगले बार हम और भी वीडियो लेके आएंगे।